नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का फिर से अपने YouTube चैनल पे स्वागत है। ज़्यादातर भाई डिमांड या कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहते हैं कि हमें एक बिल्कुल शानदार जेन्युइन कंडीशन का ट्रैक्टर दिखाओ। तो मैं उन किसान भाइयों के लिए आज मेसी 35 ट्रैक्टर लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, मेसी ट्रैक्टर 35 बिल्कुल शानदार कंडीशन का ओल्ड ट्रैक्टर है। जो भी किसान भाई या कोई कस्टमर लेना चाहता है तो डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएंगे, तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ट्रैक्टर के बारे में जानकारी ले सकते हो। ये ट्रैक्टर कौन सी जगह कहाँ पर मिलेगा, जी हाँ दोस्तों मैं पूरा बताऊँगा आपको वीडियो में। तो पूरा ट्रैक्टर भी मैं वीडियो में चेकआउट करूँगा, आप आसानी से पूरा वीडियो देख लेना लास्ट तक। वीडियो पसंद आए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि मैं आपके लिए भविष्य में ऐसे वीडियो लाता रहता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ट्रैक्टरों में पूरा चेकआउट करूँगा। ट्रैक्टर में आपको कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। ट्रैक्टर के डॉक्यूमेंट्स भी आपको सारे कंप्लीट देखने को मिल जाएंगे। इंश्योरेंस रनिंग कंडीशन में देखने को मिलेगा ट्रैक्टर का। अगर ट्रैक्टर की हम प्राइस की बात करते हैं तो मात्र 48,000 रुपये देकर आप इस ट्रैक्टर को अपने घर ले जा सकते हो। बिल्कुल शानदार कंडीशन का है। जी हाँ दोस्तों, अगर ट्रैक्टर के हम मॉडल नंबर की बात करते हैं तो ये ट्रैक्टर 1989 मॉडल आपको देखने को मिलेगा। किसान भाइयों, जो भी किसान भाई इस ट्रैक्टर को लेना चाहता है तो डिस्क्रिप्शन में नंबर है, कॉन्टैक्ट कर सकता है। मैं आपकी कस्टमर से बात करवा दूंगा। जो भी लेना चाहता है कस्टमर, उसकी डीलर से सीधी बात करवा दूंगा। तो आप ले लेना ट्रैक्टर। अगर वीडियो पसंद आए लाइक कमेंट शेयर कर देना। अगर आपने अभी तक भी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि भविष्य में भी मैं आपके लिए ऐसे ही लगातार वीडियो लाता रहूँगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करो और घंटी है उसको दबा दो, जिससे कि भविष्य में आप किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना कर पाए और आसानी से वीडियो देख सके। जय जवान जय किसान। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद किसान भाइयों। नमस्कार किसान भाइयों, वीडियो में स्वागत है। ट्रैक्टर के आप फ्रंट प्रोफाइल को देख सकते हो। ओल्ड मैसी ट्रैक्टर लेकर आए हूँ। बिल्कुल शानदार कंडीशन का ट्रैक्टर है किसान भाइयों। जो भी किसान भाई या कस्टमर लेना चाहता है तो डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएंगे, कॉन्टैक्ट कर लेना। मैं बता दूंगा ट्रैक्टर कहाँ मिलेगा, कौन सी जगह मिलेगा। बिल्कुल शानदार कंडीशन का ट्रैक्टर है। बिल्कुल ही शानदार जेन्युइन कंडीशन में आपको ट्रैक्टर देखने को मिल जाएगा। आप आगे के टायर्स को देख सकते हो। आपको बिल्कुल 90% आपको इसमें आगे के टायर दिख जाएंगे। नए डले हुए हैं, किसान भाई ने हाल ही में डलवाए हैं। आप ट्रैक्टर के इंजन को देख सकते हो। इंजन वाइज कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। सारा ट्रैक्टर आपको ओरिजिनल देखने को मिल जाएगा किसान भाइयों। कहीं से भी ज़्यादा कलर फॉल्ट ट्रैक्टर का नहीं है। जो भी है बिल्कुल साथ का है किसान भाइयों। आप देख सकते हो। वीडियो में मैं पूरा ट्रैक्टर चेकआउट करवाऊँ। वीडियो पसंद आए लाइक कमेंट शेयर कर देना और आप यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। सीट देख लीजिए, अच्छी कंडीशन की सीट है। मीटर्स जो कि आपको यूजलेस मीटर होते हैं वो चालू मिल जाएंगे ट्रैक्टर में। देख सकते हो किसान भाइयों, ट्रैक्टर की प्रोफाइल देख सकते हो आप। पूरी शानदार कंडीशन का ट्रैक्टर में लेकर आया हूँ आपके लिए। पीछे के टायर आपको लगभग 20-30% देखने को मिल जाएंगे। शानदार कंडीशन के डले हुए हैं। 13/28 के आपको इसमें टायर देखने को मिल जाएंगे किसान भाइयों। देख लीजिए आप, बिल्कुल शानदार कंडीशन का ट्रैक्टर है जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। अगर जो भी किसान भाई लेना चाहे डिस्क्रिप्शन में नंबर मिलेंगे, कॉन्टैक्ट कर लेना। आप ट्रैक्टर को पीछे से देख सकते हो। मरघाट ज़्यादातर गले हुए नहीं दिखेंगे आपको, कहीं से भी कलर फॉल्ट है ओनली फॉर, बिल्कुल गले हुए नहीं है। हुक प्लेट आपको मजबूत देखने को मिल जाएगी किसान भाइयों। इस तरफ के टायर को देख लीजिए, कोई कटवट लगा हुआ आपको देखने को बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा किसान भाइयों। ट्रैक्टर के आप चारों तरफ से देख सकते हो प्रोफाइल को। इस तरफ के टायर को देख लीजिए, वही 13/28 का इसमें टायर ही इस तरफ का भी देखने को मिल जाएगा। आप ट्रैक्टर को इंजन को देख लीजिए, बिल्कुल शानदार कंडीशन का है। फिल्टर्स आपको ओरिजिनल देखने को मिल जाएंगे कंपनी के साथ के। ट्रैक्टर में आपको कोई भी बाहरी चेंजिंग नहीं मिलेगी देखने को। कंपनी के साथ के जो आइटम है उस पूरे लगे हुए हैं ट्रैक्टर में, कोई चेंजिंग नहीं है किसान भाइयों। देख सकते हो आप, इंजन को देख लीजिए, बिल्कुल शानदार कंडीशन का ट्रैक्टर चालू हालत में आपको देखने को मिल जाएगा किसान भाइयों। अगर किसान भाइयों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट कर देना और शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। वीडियो देखने के धन्यवाद किसान भाइयों।